हाय एवरीवन, स्वागत है एक नए ब्लॉग में। आज हम आपको चाय बनाना सीखेंगे। चाय और नमक की पूड़ी खाने में कितना आनंद आता है, चलिए पहले चाय बनाते हैं। वेलकम टू अमीन ब्लॉग्स। यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक या फॉलो कर लीजिए। तो चाय तो हमने केतली चढ़ा दिया है, दूध डाल दिया है, थोड़ा उसमें पानी डाल दिया है, चाय पत्ती डाल दिया है और चीनी डाल दिया है, अदरक भी डाल दिया है। और अदरक की कड़क चाय सर्दियों में रोज़ पीनी चाहिए। पीने से काफ़ी फ़ायदा है। सर्दी होने की संभावना कम है, गले में खराश होने की संभावना कम है। काफ़ी फ़ायदे हैं। हम तो भाई, हम क्या, मेरा पूरा परिवार तकरीबन पूरे साल अदरक की चाय, सुबह हो शाम हो, गर्मी हो बरसात हो ठंडी हो, कोई भी महीना हो, अदरक की चाय पीना मस्ट है। अदरक चाय कितनी भी महंगी क्यों ना हो। तो आइए हम लोग अदरक की चाय पिया जाए और आपको बताया जाए। थोड़ा और नज़दीक आ जाइए, देखिए चाय चढ़ी हुई है। जिंदगी की तलाश में हम मौत के कितने पास आ गए, दूर देखा तो घबरा गए। अरे का होगा बाजार से मैं जो आई, कह दूंगा माई ये तेरा जमाई। अरे ठहर जाओ, बन रहा है। हर बनाने का नहीं है, चाय खाने का, पीने का, सोने का, जगने का। फुल ठंड में आप लोग कितनी बार चाय पीते हैं, प्लीज़ कमेंट करके बताएं। भैया हम तो कम से कम 2 बार ज़रूर पीता हूँ, मॉर्निंग एंड इवनिंग। दिन में कुछ नहीं, सिर्फ खाने का, शाम को चाय पीने का। एक मिनट दादा, अरे दादा, बढ़िया आ रहा है। हमारी चाय धीरे धीरे उबल रही है। उबल मतलब खौल रही है। जैसे जैसे चाय में उबाल आएगा वैसे वैसे उसकी महक, अदरक महक नाकों को एकदम घुसती चली जाएगी। फड़फड़ाने लगेगा आदमी, एकदम लगेगा कि कब मिले, एकदम कब कटक जाए, एकदम पी जाए। तो भैया ठंड बढ़ रही है, आप लोग अपने ठंड में अपना ख्याल रखें। गर्म पानी पिएं, गर्म पानी से नहाएं, गर्म कपड़े समय से पहन लें। बहुत लोग होता है कि होता है तब पहनते हैं। भैया दिन में 3 से 4 के बीच में गर्म कपड़े जरूर पहन लें, उसी वक्त ठंड हमला करती है। और बहुत से लोग हीरो बनने के चक्कर में बीमार पड़ जाते हैं। भैया ऐसा नहीं कीजिए, 3 से 4 के बीच जरूर कपड़े पहन लीजिए। भैया हम तो पहन लेता हूँ। भाई ठंड है, शुरू में ही ठंड लगती है और जाते ही वक्त ठंड लगती है। बीच में तो ठंडी रहती है, इसीलिए लोग तैयार रहते हैं। लेकिन ठंडी लगती है ज़रूर, शुरुआती और जाती, इसीलिए बच के रहें। अभी ठंड कम पड़ रही है। हमारी चाय भी होने वाली है बातों बातों में। होने वाला है। भैया बड़ा मज़ा आ रहा है, बड़ा आनंद आ रहा है। भाई शाम का चाय का अलग ही मज़ा है। शाम का चाय का अलग ही मज़ा है। 1 मिनट तो कह रहे थे, शाम की जो चाय है उसका पीने का मज़ा
और चाय के साथ कुछ बढ़िया सा स्नैक्स हो जाए, कोई बिस्कुट हो जाए, नमकीन हो जाए, आहा, पकौड़ी हो जाए तो और बढ़िया है। क्योंकि भाई ठंड में सब्जियां थोड़ी सस्ती होती हैं, तो प्याज की पकौड़ी हो गई और मटर की, बंधे की, गोभी की पकौड़ी भी बनती है, बड़ा मज़ा आता है खाने में। भैया हमको तो बहुत अच्छा लगता है। आप लोग ही कमेंट करके बताएं ठंडी में आपको कौन सी सब्जियों की पकौड़ी अच्छी लगती है। प्याज की पकौड़ी तो भाई हर सीजन में आदमी खा लेता है, लेकिन ठंड के मौसम में सबसे ज़्यादा किस चीज़ की आप लोग खाना पसंद करते हैं? तो भैया प्लीज़ बताएं। हैं, हमारी चाय भी रेडी होने वाली है। आइए चाय पर नज़र डालते हैं। तो भैया बातों बातों में हमारी चाय भी बढ़िया हो गई है। अब भाई हम तो चले चाय के साथ कुछ बढ़िया सा खाने, और आप लोग भी जाइए, कुछ भी बनाइए। नहीं बना सकते हैं तो घर में बना हुआ तो होगा ही, मम्मी होगी, बहन होगी, और भी लोग होंगे। आइए खाइए पीजिए। और भाई वीडियो कैसा लगे कमेंट में करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, अगर पुराने हैं तो लाइक कीजिएगा, अगर जो भी हैं कीजिए ज़रूर लाइक कमेंट शेयर। भैया कोई पैसा तो लगता है नहीं, अब आप ही लोग के हाथ में है। गलती हो, अच्छा हो, बुरा हो, पसंद आया नहीं पसंद आया, कुछ बोला वो ख़राब लगा, कुछ नहीं कहा, मतलब कुछ भी कमेंट जरूर कीजिए, लेकिन कीजिए जरूर। खत्म करते हैं इस वीडियो को, तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच, गुड बाय।